Yeah, it just, and plus, you know, main agar show bhi kar rahi hoti thi, to I was not interested, even when we're traveling, I was not interested in going out to shop or going out anywhere. Woh toh main shock hi nahi hai. Main kahi ghas kamre mein baithi rehti thi aur waise hi ghumne phirne bhi jana mujhe sirf kaam karna hota tha. So I would end up like putting more effort into my work because I had more energy to do it. And then after TVC se ek to mere pehle saal mein, I did about 6 7 so lekin I ended up charging as much as I charged. I always asked for more, but then my video came out and that was like a huge, ek to pehla video koi best video award mila tha, and tere na pyar se tha. Acha, that video? No, then the video that made me star was Anarkali. Yeah, that was, you know, that was like, oh my god, that was like people would start for films and it was like better looking than most films to that were being made. So, tumhare baad kya hua? Kyun nahi aayi koi aur SC star? Ye mujhe nahi aao aise baat mein kya keh sakte. I don't know, because you feel that way. I probably don't. No, that's a fact. Anyway, इसमें तुम्हारी एक्स्ट्रॉर्डिनरी लुक्स का भी बहुत हाथ है. बट मैं एक चीज़ मैंने और भी लोगों से पूछा, लेकिन मुझे सेटिस्फैक्ट्री इसका जवाब आज तक नहीं मिला, कि मॉडलिंग में कुछ ऐसा है जिसके लिए जहानत की ज़रूरत होती है? नहीं, मॉडलिंग थोड़ी लकी हो गई फैशन इंडस्ट्री के, पहले खास तौर पे इंटेलिजेंट औरतें मॉडल्स बनती थी. अब आप जाकर देखें तो ऐसा कुछ नहीं है. Matlab, come on, man. I mean, really. I'm not being an elitist, but yeah, also the way that they speak and, you know, their basic general knowledge is just not so. तो तुम्हारे ख्याल में पढ़ा लिखा होना जरूरी है कहीं भी flourish करने के? पहली तो बात है कि my definition of पढ़ा लिखा I know that from everyone else's. I mean, I do not believe in our actually duniya ke education system se I do not agree, because you know that makes everyone agar log dhyan de to matrix film aapko samajh aane lagti hai ki ha hum ek computer ka hissa banaye hain, ek matlab robots hai jo chal rahe hain, ki okay tum itna wo loge pe marks loge to tumhe ye job lagegi, aur usme bhi aapki koi growth nahi hai, usme human growth ka koi, hamari education system mein human growth ka koi, evolution ka koi taluq nahi hai. It's just turning everyone into ek sanche mein dal do chal jiye tak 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 tak, because it requires less time and effort and it's easier for the person who's doing the padhai and the ones who are giving them the stupid padhai, which is not padhai. It's actually, I can't call it, ye regression hai, progression nahi hai. Imaan ko mujhe ye pata hai ki Pakistan mein jitni filmein bani hain shuru mein, sari aapko offer abhi wale bhi abhi bhi sari offer hoti hai? Sari nahi, haan, matlab 90% kyun na kar deti ho, kyun nahi kaam karti, itna kam kaam kyun kar rahi ho? Because dekhiye, ek to mujhse होता होगा नहीं अगर इफ आई डोंट फॉल इन लव, बिकॉज डबल लेयर्ड है इसमें यहाँ पे, कि एक तो इफ आई एम अनवेल, तो अगर आई एम अनवेल, आई मीन आई एम, वी विल टॉक अबाउट इट लेटर. सो इस वजह से, तबीयत की वजह से, तो जब मुझे प्यार होता है ना किसी काम से, कि मैं कुछ पढ़ू, कोई स्क्रिप्ट पढ़ूँ और मुझे इश्क हो गया है, तो एवरीथिंग इज माइंड ओवर मैटर, राइट? तो अगर आप अंदर से खुश हैं ना, आपको हमेशा, आप नोटिस करेंगे अगर आप किसी अच्छे सिचुएशन में बैठे हैं, तो आपको चोट भी अगर लगेगी तो उसकी दर्द कम होगी. अगर आप खुश हो, अगर आप खुश हो, तो इफ यू आर इन दैट स्टेट ऑफ माइंड, तो अगर मुझे जो डायलॉग बोल रही हूँ मुझे उसे बहुत मज़ा आ रहा है, तो अगर 15 घंटे 20 घंटे भी गुजर गए काम करते हुए, या शदीद सर्दी है, शदीद गर्मी है, तो कम महसूस होगी. जब आपको लग रहा है कि ओ हो, आप नौकरी कर रहे हैं, आप स्लेवरी कर रहे हैं, तो फिर वो आपको और बुरा रहेगा, आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगेगी. सो इट्स बेसिकली अजीब. स्क्रिप्ट नहीं पसंद आते? नहीं, स्क्रिप्ट तो बिल्कुल पसंद नहीं आते. स्क्रिप्ट से मुझे याद आया, हमारी एक और एक्टर ने जाके वो फिल्म की है, बट आई नो फॉर अ फैक्ट शाहरुख वाली फिल्म पहले आपको ऑफर हुई थी. आई डोंट नो व्हाट यू टॉकिंग. और तुमने शाहरुख से स्क्रिप्ट ही मांग लिया कि मैंने मैं स्क्रिप्ट पढ़ूंगी? नहीं, मैंने जिस दिन भी फ़ोन किया था, उन्होंने मुझे बताया था कि शाहरुख के साथ फिल्म है, तो मैंने कहा अच्छा स्क्रिप्ट भेज दें, तो आई गेस उन लोगों को ये बात इतनी अच्छी नहीं लगी थी, बट इट्स माई राइट. लेकिन मैंने नोटिस किया यहाँ पर भी आप स्क्रिप्ट मांगते हैं तो उनको बड़ा ही बुरा लग जाता है,
which is not right. I mean, ऐसे होना नहीं चाहिए. और मुझे हमारे ही किसी सबके आपस के दोस्त को जब मैंने बताया ये इस बारे में, तो उन्होंने कहा कि पागल हो गई शाहरुख. मैं भी यही कह रही हूँ, पागल हो गई. सारी इंडिया की औरतें भी मर रही होंगी इस वक्त. Who doesn't want to do a film by शाहरुख? I want to do films. It's not about who it's with, or it just has to be a good role. It just has to be a good story. It has to be a good, pura script acha hona chahiye. Lekin India kaam karne ka to bahut fayda hota hai. Hota hai. Fayda mujhe jitna hona hoga hoga. Na jo mujhe Allah ne fayda karana hai wo hoga. Na wo mujhe koi rok sakta hai, na koi India zyada dila sakta hai. Jo aana hai wo mere paas hi aayega, kisi aur ke paas nahi ja sakta. Ek aur baat batao mujhe. Abhi tak 3 filmein ki. तीनों में तुमने डिफरेंट टाइप की एक्टिंग की है, ठीक है. पहली थी खुदा के लिए, ब्रिटिश ब्रिटिश एक्सेंट तुमने किया, एंड यू आर एन एजुकेटेड गर्ल. बोल, तुमने एक कॉर्टिजान का रोल किया जो कि मीना कुमारी से एकदम अंजुमन बनती है. हाँ, वो अगेन डिफरेंट डायलेक्ट. फिर तुमने वो जो की उसमें दो डायलॉग्स थे एक्चुअली फनी रे, कि उस चीज का मैं कॉपी कर रही हूँ मीना कुमारी की, एंड देन आई गो इनटू यू नो द फुल ऑन दैट एरिया वाला. और उसके बाद जो लास्ट फिल्म की थी वो तो बिल्कुल, उसको तो उर्दू भी नहीं कहा जा सकता जो बोला था. हाँ, उसको कहते थे माहिमीर. माहिमीर में उस जमान में कहते थे उसको रेख्ता. उर्दू का नाम ही उर्दू नहीं था तब तक, उसको रेख्ता कहलाया जाता था. ये तुम्हारे ये खूबसूरत लोगों के साथ एक प्रॉब्लम भी होती है कि उनको एज एन एक्टर बड़ी देर लगती है अपने आप को मनाने में. लोग कहते हैं हुसन ही है, बस हुसन में ही देखते रहते हैं, वो भूल जाते हैं. भूल जाते हैं. व्हाई वांट यू अप्रिशिएटेड फॉर दिस थिंग? मुझे लगता है कि लोगों ने इस पे तो कभी गौर ही नहीं किया कि तुमने इतने कम अरसे में कितना डिफरेंट अपना वर्सेटैलिटी दिखाई है. मुझे इस बात से सबसे ज्यादा इख्तलाफ था कि जब व्हेन आई डिड माहिमीर, अब माहिमीर में और इस तरह के रोल्स में मुझे लेने की एक ये वजह भी होती है कि शायद ही मेरी जितनी उर्दू किसी को आती है, किसी को इतना लिंग्विस्टिक्स में इंटरेस्ट है. मुझे सारी उर्दू की किताबें पढ़ने हैं, मुझे बस लिंग्विस्टिक्स में इंटरेस्ट है. तो वो वन ऑफ द मेन रीजंस इज कि वो कहते हैं कि उर्दू और कौन बोल सकता है इतनी अच्छी. लोग समझते हैं कि डांस, डांस मुझे नहीं आता. मैंने कभी जिंदगी में कोई क्लासिकल डांस डांसर, बट मैंने क्लासिकल डांसर नहीं तो नहीं इस रोल में. हाँ, बस वो और है, वो आज तक किसी ने कराया है नहीं कि भंगड़ा शंगड़ा टाइप. तो जी बड़ा के जी डांस चांस, नो इट्स नॉट बिकॉज ऑफ दैट. एंड सेकेंडली, बोल और माहिमीर के रोल्स बिल्कुल अलग अलग. बिल्कुल. पहली तो बात ये, माहिमीर में दो रोल्स थे. एक जो उसकी हमसाई होती है, जो सामने रहती है, जो उसकी एक उसकी स्टूडेंट होती है शायरी की. दूसरी उसको वो जब ख्वाब देखता है कि अगर मीर की जो गर्लफ्रेंड थी वो ये थी. सो वो एक तो वो दो रोल्स हो गए. और बोल में तो और ही रोल है. वो तो उस यहाँ के पंजाब के उस एरिया से आए हुए पंजाबी बोलने वाली जाहिल औरत है. उसका सिर्फ ख्वाब ही होता है कि काश मैं मीना कुमारी की तरह होती, कि अगर तवाइफ हो तो फिर लखनऊ की, वरना बेहतर है किसी शरीफ घराने में पैदा हो जाए. सो दैट्स अ डिफरेंट कैरेक्टर ऑल टुगेदर, दैट दिस पर्सन इज प्रिटेंडिंग टू बी फॉर अ लिटिल बिट, प्रिटेंडिंग टू बी दैट काइंड ऑफ कॉर्टिजन. जबकि लोग ने कहा एक जैसे रोल, बिल्कुल एक जैसे रोल नहीं है. तुम लोग जाहिल हो तो फिर जाओ घर में, जाओ ना देखो तुम लोग ये फिल्में. You are absolutely right. इसका इससे बेहतर है, ऑब्वियसली तुम लोगों ने फिल्में देखी नहीं है. हाँ. तुम सिर्फ तुम लोग बैठे हुए हो अपने फोन पकड़ के या अपने कंप्यूटर के आगे, जिनके पास कोई काम नहीं करने को. अच्छा, ये डांस कर रही है, ओ ये सेम रोल है, टक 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 टक, आई हेट यू. मतलब नहीं, घर से किससे मारे खाती है बच्चों की, मतलब उल्टियाँ करा के बैठी होती है, तंग बुओं में बैठी होती है, किस चीज़ से चिड़ी होती है, या पता नहीं कौन सी औरतों ने उनको रिजेक्ट किया होता है, जो आदमी फालतू की नेगेटिव कमेंट्स कर रहे होते हैं, पता नहीं किन चीज़ों की कीड़े ऐसे निकालते हो. भाई पहले फिल्म देखो, फिर बेशक आपने जो बकवास भौंकनी है भौंकी. अच्छा, मुझे अभी करके दिखाओ जरा. पहले ब्रिटिश एक्सेंट बनाओ जो तुमने खुदा के लिए में किया. नो, आई टू बी ऑनेस्ट, द ब्रिटिश एक्सेंट आई डिड नॉट एग्री विद दैट मच, बिकॉज यू नो शी ऑलमोस्ट आस्क्ड मी टू लाइक टेक इट दैट फॉर. आईड रादर हैव जस्ट यू नो अ कप टी विद सम कुकी. अच्छा, आप जरा बोल वाली वो वाला डायलॉग सुनाओ जो बड़ा मशहूर है. क्या था? तो फिर पैर दे सु मौत,
तो तू भी जाके तो फिर पैर दे मुझ जाओ पूछो न जाके केड़ी माँ कोल जांदी कली पई है ते नाले तू भी जरा छुरी थले साले आकर सदा हो जाएगी ना और मेरे लिए बड़ा मुश्किल था छुरी थले सां जो है ना सां में एक when it drops not it's supposed to be like saale akar so wo yeah it was difficult but yeah I practiced that one dialogue for about 15 days every day I'd wake up practicing it and I'd go to sleep practicing it ab zara rekhta bol ke batao urdu to rekhta batao no for that I'd need my kya kehte hain script wo jo uske jo ab main waise hi aapse acche urdu mein mushkil alfaz mein urdu hum aapse urdu mein hum zarur baat kar sakte hain क्योंकि हमें सही वाली ऐसी उर्दू बात में बात करना आता है जिसमें सही तरीके से तरीक़ा कहा जाता है और हे साउंड कराया जाता है हे का साउंड आता है कि करना आता है नहीं यू नो व्हाट दैट्स तो ये सब कुछ हमने खुद सीखा कि कहीं से ट्रेनिंग ली नहीं मतलब कॉमन सेंस हाँ कॉमन सेंस देन यू नो यू गो अराउंड लुकिंग आई मीन कि आपके पास इतनी सारी चीज़ वही बात है ना कि अगर आपके अंदर शौक हो क़ीमे वाला काफ शौक हो आपको सीखने का और आपका काम ये है डिमांड्स दैट तो फिर देन यू लुक अराउंड एंड देन ये वो शौक है जैसे कि मैंने आपको कहा नॉलेज का शौक होना जानने का शौक होना दैट्स वेर इट कम्स डाउन टू आई थिंक चलो अभी सवाल और है लेकिन मैं बीच बीच में थोड़े से फन सेगमेंट्स रखती हूँ तो पहले आपसे ये पूछना कि अगर ये लोग जो हैं वो ना होते तो क्या होते अच्छा सबसे पहले तो मुझे बताएं इमान अली क्या होते अगर वो सुपर मॉडल और सुपरस्टार ना होती तो क्या होती फिलोसोफर राइटर फिलोसोफर अथर शहजाद क्या होते अथर वो दोनों बहुत अलग लोग हैं तो चलो शहजाद क्या होते शहजाद होते शहजाद आई थिंक यही करता उसको और अभी मुझे लगता है फिल्म मेकर होना चाहिए था और अथर तो क्लर्क बैंकर बन जाता कि मैं तुम लोग गिल्ला निर्देश दो इस काम पे आई डोंट वांट एनीथिंग टू डू विद आई वांट टू लिव माय 9 to 5 जॉब वाली लाइफ एंड बिकॉज ही इज वेरी ही हैज अ वेरी स्ट्रिक्ट रूटीन वेक अप अर्ली गो टू स्लीप एट अ सर्टेन आवर इतने बजे खाना खाना ओ ही कुड हैव बीन अ फौजी आल्सो है ना फौजी ज्यादा है व्हाट अबाउट हुमायूं सईद एक्चुअली आई डोंट नो दीस पीपल दैट पेरेंट्स से बताओ वो किस जॉब में सूट करता सॉरी मैं मजाक वाली बात कर रही हूँ अभी सुधर अभी मैं लास्ट दूध दही बेचने वाले हाँ है तो सही बड़ा पंजाबी हाँ वो जस्ट फनी आई एम जस्ट सॉरी माय बट आई डोंट इज अ बिग हाँ ही यार ही अंडरस्टैंड्स यू नो कॉमेडी फवाद खान फवाद खान क्यों मैंने जवाब देना जरूरी है नहीं देना आई डोंट नो बट आई मीन He's you see I know him in a different capacity we hamara debut was your hero hamara debut ikattha hua tha dono ka to hum dono zara aur jagah se aa rahe the theek hai usne wo kiya hua tha वो एक प्ले करता हुआ था जट एंड बॉन्ड काफ़ी सालों से जब से वन सिंस आई वॉज मॉडलिंग ही वॉज डूइंग टू दैट एंड ही वॉज अ रॉक स्टार विच वॉज ही वॉज नॉट वेरी गुड एट बट या आई डोंट नो आई वो बड़े स्टूपिड जोक्स सुनाता था सो मे बी जस्ट अ फेल्ड स्टैंड अप कॉमेडियन माहिरा खान माहिरा खान आई थिंक उसको विजय रहना चाहिए था शी वॉज रियली गुड एट दैट आई मीन आई रियली लाइक्ड हर एट दैट महवेश हयात कॉस्मेटोलॉजिस्ट असिस्टेंट शान शान को स्टार ही होना चाहिए था ही इज गॉट दैट स्टार थिंग गोइंग ऑन सबा कमर आई डोंट नो शी इज गुड फॉर टीवी शी इज अ गुड एक्टर शी इज गुड फॉर टीवी इमरान अशरफ I'm not really. I'm probably the only one जिसने उसका ड्रामा नहीं देखा ड्रामा नहीं लेकिन I've seen him.